देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मानी पर्सनल। आज हम अपने तोते को फ्री फ्लाई के लिए आए हैं यहाँ पे। हम आज अपने बजरी को फ्री फ्लाई कराने लगे हैं। आप अगर आपने ट्रेन कर रहे हो तो आप छोटा बच्चा भी ले सकते हैं, ये थोड़ा बड़ा है। और दूर खड़ा है भाई, मेरे पैर